अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के चैन पे क्लिक करें और साथ की नोटिफिकेशन को ऑन करें। उससे फ़ायदा होगा कि मैं जब भी अपनी वीडियोस फ्यूचर में अपलोड करूँगा तो आपको अपने आप पता लग जाएगा। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम मोहम्मद ज़ैन और आप देख रहे हैं बर्ड एलिफेंट ब्रीडिंग टिप। तो भाई आए हैं लालूखेत संडे बर्ड मार्केट में और देखते हैं क्या प्राइस चल रहे हैं। वीडियो जो है एंड तक देखिएगा। वीडियो के एंड में जाल वालों के प्राइस होंगे। और कल जो है हफ्ते वाले दिन वहाँ एक्सपो सेंटर में पेट्स शो लगा हुआ था, ठीक है, हम टीवी की तरफ से, तो मैं भी गया था, ठीक है। तो उसकी वीडियो जो है ना आपको मेरे चैनल पे बुध वाले दिन मिलेगी इंशाल्लाह, तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और आज भी संडे के दिन लगा हुआ है, ठीक है। मैं आपको टाइमिंग बता देता हूँ, तकरीबन 5:30 से लेके 10 बजे तक का शो है। पेट शो लगा हुआ है, ठीक है। उसमें मकाऊ वगैरह, छिपकलियाँ, मुख्तलिफ़ किस्म के मुर्गियाँ वगैरह, इस तरह की चीज़ें आई हुई हैं। तो आप ज़रूर जाइएगा, ज़रूर विज़िट कीजिएगा, ठीक है। तो देखते हैं मार्केट की क्या सूरत हाल है, अंदर जाते हैं और चेक करते हैं क्या प्राइस चल रहा है। तो चले चलते हैं अंदर। क्या मांग रहे हो? लोटी 700 पट्टे हैं अभी। क्या मांग रहे लोटी के? 25 लीटर पैरट। क्या मांग रहे हो? क्या मांग? 350। क्या मांग रहे एग्जीबिशन के? क्या मांग रहे फैलोगे? मांग रहे फैलोगे? क्या मांग रहे फैलोगे? और ये सादे फैलोगे? क्या मांग रहे हो ऑरेंज के?
वालेकुम अस्सलाम। क्या लाए फ़हीम भाई आज हम मैं लेकर आया हूँ क्रीम कॉकटेल लाया था जो सेल आउट हो गए। वीपाइट कॉकटेल लाया था, आपको नज़र आ रहे होंगे। ये लोडिनो पसनाटा ओरिजिनल ब्लड लाइन साउथ अफ्रीका थे मेरे पास। रेड आइस ब्लैक आइस दोनों, और पिस्टन ब्लू थे। रेड आइस जो है 7,000 रुपये है, और ओरिजिनल ब्लड लाइन साउथ अफ्रीका ये 5,000 रुपये है। ब्लैक मूव 2,500 रुपये है। ब्लू पसनाटा 2,500 रुपये है। येलो फिशर 2,500 रुपये हैं। और अगर डफ़ें चाहिए हो किसी तो वो 1,200 से 1,500 रुपये जोड़ा है अच्छी। और कॉकटेल के पेयर 2,500 रुपये जोड़ा है। और जिसको जिस तरह जैसे लोगों को सेटअप लगाना है तो सेटअप के लिए मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कांटेक्ट नंबर है 0302 247 6070। क्या मांग रहे हो? 4,000 बोलती भी है। नहीं मिले यार। आजा भाई, एक मिनट। क्या मांग रहे काका टूके? काका ढूंढे भाई 1.5 लाख, 1,20 में फाइनल दे देंगे। और ये ग्रे के मांग रहा हूँ 70,000 रुपये, 65 में फाइनल देने का है। और ये पहाड़ी है, ये 60,000 रुपये में फाइनल 55 में। नंबर मिलेगा आपका? 0310 20 18 319। नाम आपका? वाजिद। क्या मांग रहे? बड़े के? बड़े के 16। और छोटे के? छोटे के 5,000। छोटे के 5,000। क्या मांग रहे थे? 50। भाई क्या मांग रहे लोरी के? 80,000। अस्सलाम वालेकुम। आज जो फिशर के रेट है वो चल रहे हैं 1100 रुपये का फुल है और 900 रुपये का पट्टा है। बजरी पट्टा ले रहे हैं हम लोग, ले रहे हैं 300 रुपये में, और फुल ले रहे हैं 400 रुपये में। और ये कॉकटेल जो है ये 2700 रुपये का ले रहे हैं हम लोग फुल, और 2,000 का ले रहे हैं हम लोग पट्टा। ठीक है। और फिशर जो ले रहे हैं हम लोग वो ले रहे हैं हम लोग 350 रुपये की, और जावा ले रहे हैं हम लोग 1,200 रुपये की फुल। मैंने आपको संडे मार्केट दिखाई, उम्मीद करता हूँ पसंद आई होगी। और तो बाकी जो है जो लगा था एक्सपो में वो जो है इंशाल्लाह बुध वाले दिन जो है वीडियो आपको यूट्यूब पे नज़र आएगी। इंशाल्लाह आप वो ज़रूर देखिएगा। जो एक्सपो सेंटर में पेट शो लगा था उधर मैं गया था। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।